आज के वीडियो में हमारे पास एक मिक्सर ग्राइंडर है जो कि बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो मिक्सर ग्राइंडर को किस तरह से खोला जाता है, मिक्सर ग्राइंडर में आवाज़ की प्रॉब्लम को किस तरह से ठीक किया जाता है, सब कुछ आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। देखिए, जैसे मिक्सर ग्राइंडर को ऑन किया, यहाँ पर आप सुन सकते हैं बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो इस आवाज़ की प्रॉब्लम को किस तरह से ठीक किया जाएगा हम समझ लेते हैं। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिए। देखिए, सबसे पहले मिक्सर ग्राइंडर में पीछे जो आपको नट्स दिए जाते हैं सभी को खोल लेना है। देखिए, इसका बैक कवर हमने ओपन कर लिया है। अब देखिए, मिक्सर ग्राइंडर में नॉर्मली ये मिक्सर ग्राइंडर की मल्टी स्पीड मोटर है जो कि मिक्सर ग्राइंडर में 3 स्पीड मोटर कनेक्ट की जाती है और ये 3 स्टेप रोटरी स्विच है। इसके अलावा यह इंडिकेटर स्विच है जो कि हमें इंडिकेट करता है पावर आ रही है। देखिए, सबसे पहले हमें सभी कनेक्शंस को खोल लेना है क्योंकि मिक्सर ग्राइंडर में जो आवाज़ आ रही है यह मोटर में फॉल्ट है। मोटर में भी 3 ही फॉल्ट हो सकते हैं, या तो आर्मेचर घिस गया होगा, या फिर शाफ्ट कट गई होगी, या फिर बुश उसके मोटर के घिस गए होंगे। तो 3 ही रीज़न हो गए। तो सबसे पहले सभी कनेक्शंस को हमें ओपन कर लेना है। अब हमें मोटर को ओपन करना होगी। तो मोटर को ओपन करने के लिए देखिए, यहाँ पे जो 4 नट्स दिए गए हैं इन्हें आपको ओपन कर लेना है। वीडियो को आप केयरफुली वॉच कीजिए। हम मोटर के हर एक पार्ट्स के बारे में डिटेल में जानने वाले हैं, किस तरह से प्रॉपर मोटर की फिटिंग की जाएगी, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप सीखने वाले हैं। देखिए, यहाँ पर सबसे पहले मिक्सर ग्राइंडर मोटर को हमें यहाँ से निकाल लेना है। आप वीडियो को केयरफुली वॉच कीजिए, किसी भी स्टेप को आपको मिस नहीं करना है। हम मिक्सर मोटर के हर एक पार्ट्स की फिटिंग काफ़ी आसान तरह से सीखने वाले हैं। देखिए, अब यहाँ पे जो 2 नट्स दिए जाते हैं इन्हें भी आपको खोल लेना है। तो सबसे पहले आपको मोटर को ओपन कर लेना है। देखिए, इस तरह से इसका टॉप पैनल और बैक पैनल को हमें यहाँ पर अलग कर लेना है। चलिए, हमारी मोटर की जो बॉडी है वो यहाँ पर अलग हो चुकी है। अब हम समझ लेते हैं मोटर को किस तरह से खोला जाएगा, क्या क्या पॉसिबिलिटी फॉल्ट हो सकते हैं। देखिए, यहाँ पर आपको 2 बोल्ट्स दिए जाते हैं। 2 बोल्ट को आपको खोल लेना है। देखिए, यहाँ पर जो 2 बोल्ट दिए जाते हैं इस बोल्ट को खोल लेना है। इस बोल्ट को खोलने के लिए 8 का पाना आपको लगेगा। देखिए, 8 के पाने की सहायता से दोनों बोल्ट को आपको खोल लेना है। देखिए, यहाँ पर इस तरह से पाना लगेगा। तो ये एक बोल्ट हमारा ओपन हो चुका है। इसी तरह से दूसरे बोल्ट को भी हमें ओपन कर लेना है। वीडियो को आप केयरफुली वॉच कीजिए। हर एक फिटिंग स्टेप को हम काफ़ी आसान तरह से समझने वाले हैं। किस तरह से फॉल्ट को आइडेंटिफाई किया जाएगा और उसे सॉल्व किया जाएगा, सब कुछ समझने वाले हैं। देखिए, दोनों बोल्ट खुल चुके हैं। अब यहाँ से कार्बन ब्रश हमें निकालना होगे। तो कार्बन ब्रश, देखिए, यहाँ पर होल्डर को हमें निकाल लेना है और यहाँ पर कार्बन ब्रश को निकाल लेना है। देखिए, जो कार्बन ब्रश है वो पूरी तरह से घिस चुके हैं। चलिए, कार्बन ब्रश को हमें निकाल लेना है। कई बार मोटर में आवाज़ का रीज़न और स्पार्किंग का रीज़न कार्बन ब्रश भी होता है, तो आप कार्बन ब्रश को पहले चेक कर लीजिए। ये हमारा स्टेटर है। देखिए, जिस पे वाइंडिंग की गई है हमारा आर्मेचर है जो कि एज अ रोटर वहाँ पर फिट किया गया है। अब यहाँ पे जो ऊपर घिर्री फिट की गई है इसे निकालने के लिए देखिए, आर्मेचर को आपको पकड़ कर रखना है। आर्मेचर को हमने पीछे से पकड़ कर रखा है और घिर्री को हमने यहाँ पर निकाल लिया। देखिए, हमारे यहाँ पर मोटर पूरी तरह से निकल चुकी है। अब हम फॉल्ट समझ लेते हैं। देखिए, यहाँ पर क्लियरली जो मोटर में फॉल्ट है वह बुश का है। देखिए, यहाँ पर जो बुश है वो पूरी तरह से घिस चुका है। इसे हम और अच्छे से अभी समझेंगे। देखिए, जो बुश यहाँ पर दिया गया है यह पूरी तरह से घिस चुका है। बुश के घिसने के कारण ही मोटर आवाज़ कर रही है। यह हमारे पास न्यू बुश है जो कि हमें फिट करना होगा। देखिए, मिक्सर में नॉर्मली इसी बुश का यूज़ किया जाता है। चलिए, अब हम फॉल्ट को समझते हैं, क्यों हमारी मोटर आवाज़ कर रही थी। देखिए, यहाँ पर आप इसे अच्छे से यदि देखें तो यहाँ पर प्ले काफ़ी ज़्यादा आ रही है। देखिए, यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर जो बुश है वो पूरी तरह से घिस चुका है। बुश के घिसने के कारण यहाँ पर देखिए काफ़ी ज़्यादा प्ले हो रही है और प्ले के कारण जब आपकी मोटर घूमती है तो यहाँ पर आपको शाफ्ट और बुश में गैप होने के कारण यहाँ पर मोटर आपकी आवाज़ कर रही है। यहाँ पर और क्लियरली आप देख सकते हैं। देखिए, कई बार जो मोटर की आवाज़ का रीज़न होता है या तो आर्मेचर घिस जाता है,
आर्मेचर के घिसने की कंडीशन में फिर आपको आर्मेचर वहाँ पर बदलना होगा और कई बार शाफ्ट घिस जाती है। बट मिक्सर मोटर की जो शाफ्ट होती है काफ़ी मजबूत होती है, शाफ्ट घिसने के चांसेस काफ़ी कम होते हैं। नॉर्मली या तो आर्मेचर घिस जाता है या फिर बुश खराब हो जाते हैं। यहाँ पर चलिए अब हमें न्यू बुश फिट करना है, तो जितना भी जंग है उसे हमें यहाँ पर साफ़ कर लेना है। देखिए इस तरह से आपको फाइल की सहायता से रगड़कर सभी जंग को निकाल लेना है। और यदि आपके पास एमरी पेपर है तो एमरी पेपर से भी आप इसे रगड़कर सभी जंग को पहले आपको साफ़ करना है, ये बहुत ज़रूरी है। चलिए देखिए सभी जंग को हमने यहाँ पर निकाल लिया है। अब यह बुश फिट किया जाएगा। चलिए इस बुश को हम लगा लेते हैं। देखिए जब हमने न्यू बुश शाफ्ट में फिट किया तो ज़रा सी भी प्ले नहीं आ रही है, तो हमें यहाँ पर न्यू बुश को चेंज करना है। देखिए यहाँ पर आपने अभी देखा कि ज़रा सी भी आवाज़ नहीं आ रही। अब इस बुश को हमें फिट करना होगा। देखिए सबसे पहले पुराने बुश को किस तरह से निकाला जाए, ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो पुराने बुश को निकालने के लिए अंदर हमने एक पिन रखा है और ऊपर से इस पुराने बुश को ठोका जाएगा। इससे आपको हल्का हल्का ठोकना है, अदरवाइज़ आपकी जो बुश को फिट करने के लिए जो अंदर रिंग होता है वो टूट सकता है। देखिए जो रिंग होता है और इसके ऊपर देखिए ममदा है, ऊपर जो रुई का आपको नज़र आ रहा है ये ममदा होता है, जिससे जो बुश होता है वो लुब्रिकेटेड रहता है, जो कि रुई का बना हुआ होता है। चलिए ये बुश आप देख सकते हैं पूरी तरह से घिस चुका है। तो इस बुश की जगह पर हमें न्यू बुश फिट करना है। इसकी फिटिंग काफ़ी ज़रूरी है। कई बार जो फिटर होते हैं उनसे बुश फिट नहीं होता। ये रिंग आप देख सकते हैं या पत्ती इसे कहा जाता है। इसे आप देखिए यहाँ पर इसका शेप पूरी तरह से हर जगह से शेप सेम होना चाहिए। तो इसका शेप को हम थोड़ा सही कर लेते हैं। चलिए इसके शेप को हम थोड़ा अच्छे से ठोक कर सही कर लेते हैं। सभी जगह से इसके शेप ने एकदम बराबर होना चाहिए। चलिए पत्ती के शेप को हमने अच्छे से सही कर लिया है। ये काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि इसी पत्ती में आपका बुश फिट होता है। चलिए ये हमने सबसे पहले पत्ती को सही कर लिया। और जो कई बार क्या होता है, जो उसका टॉप बुश होता है या ऊपर की तरफ जो बुश फिट किया जाता है ये बुश भी ख़राब होता है। बट 90% केसेसों में जो टॉप का बुश होता है जो अभी हमने चेंज किया है वही बुश ख़राब होता है। अब ऐसा क्यों, ये बुश ख़राब क्यों नहीं होता, टॉप का ही बुश क्यों ख़राब होता है? कई बार देखिए जो मिक्सर का जार होता है इसका जो कई बार क्या होता है पत्ती चली जाती है। पत्ती जाने के कारण जब इसे यहाँ पर फिट किया जाता है तो यहाँ पर देखिए ऑयल का लीकेज होता है। ऑयल का लीकेज होने के कारण या वाटर का लीकेज होने के कारण यहाँ पर देखिए ये बुश पर पानी आपका टच होता रहता है। पानी के टच होने से ये जो ऊपर का बुश होता है यही ज़्यादा ख़राब होता है। चलिए अब किस तरह से फिटिंग की जाएगी हम समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर वाशर ज़रूर लगाना है और इस पर अच्छे से ऑयल लगा देना है। वाशर हमने क्यों लगाया, तो वाशर हमने इसलिए लगाया ताकि प्ले नहीं आए। कई बार क्या होता है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्ले आती है, तो प्ले को कम करने के लिए वाशर को फिट किया जाता है। चलिए अब हमने इसका टॉप कवर लगा लिया है। अब किस तरह से मोटर की प्रॉपर फिटिंग की जाएगी हम समझ लेते हैं। देखिए टॉप कवर लग चुका है। अब यहाँ पर जो 2 बोल्ट हमने खोले थे यहाँ पर आप इसकी प्रॉपर फिटिंग कीजिए। इसके होल से होल पहले आपको मिला लेना है। देखिए दोनों होल हमने मिला लिए हैं और इन दोनों बोल्ट को अच्छे से टाइट कर देना है। देखिए यहाँ पर जो होल है वह मिलना चाहिए, देखिए इस तरह से, और दोनों बोल्ट की हमने प्रॉपर फिटिंग कर देना है। चलिए बोल्ट फिट हो चुके हैं। देखिए हमारा यहाँ पर जब बोल्ट को फिट किया जाए तो मोटर ने जाम नहीं होना चाहिए। इसका रीज़न क्या होता है, जब आप मोटर को फिट करें और यहाँ पर देखिए जब आप इसे अच्छे से टाइट करें तो रोटर को आपको घुमा घुमा कर देखना है रोटर जाम तो नहीं हो रहा। देखिए यहाँ पर हल्का सा जाम हो रहा है। ये रोटर जो जाम होता है, यदि कोई भी एक नट ज़्यादा टाइट होगा तो किसी भी नट के ज़्यादा टाइट होने के कारण आपका रोटर जाम होता है। तो आप इसको हल्के हल्के से ठोक कर भी सही कर सकते हैं। और जब आप इसे टाइट करें, देखिए इस तरह से जब टाइट करें तो रोटर को आपको हल्का हल्का सा रोटेट कर कर देखना है और दोनों बोल्ट को बराबर टाइट करना है। किसी भी बोल्ट को कम या ज़्यादा टाइट नहीं करना है, अदरवाइज़ आपका वहाँ पर रोटर जाम हो सकता है। अब मोटर में प्ले नहीं आए तो प्ले को कम करने के लिए उसमें एक छर्रा डाला जाता है। देखिए इस तरह से। अब इस छर्रे को किस तरह से डाला जाएगा, तो इस चकनट को आपको पहले यहाँ पर खोल लेना है।
देखिए ऊपर नट को आप खोलिए और चक नट को यहाँ से निकाल लीजिए और इसके अंदर एक छर्रा डाला जाता है। ये छर्रा आप देख सकते हैं। इस छर्रे के डालने से मोटर में प्ले की प्रॉब्लम नहीं होती है। अब इसे आपको नट को पहले हल्का सा टाइट कर देना। देखिए इस तरह से, देखिए इसे आपको हल्का सा टाइट करना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना है। और उसके बाद इस चक नट को टाइट करना है। देखिए देख सकते हैं किस तरह से हमने टाइट किया। अब इस चक नट को आपको अच्छे से टाइट कर लेना है। देखिए आपकी मोटर की फिटिंग यहाँ पर हो चुकी है और यहाँ पर आपकी मोटर एकदम फ्री घूम रही है। चलिए अब हम समझ लेते हैं कार्बन ब्रश को किस तरह से फिट किया जाएगा। अभी आपकी मोटर एकदम फ्री है। अब देखिए नॉर्मली जो कार्बन ब्रश फिट किया जाता है वो कार्बन ब्रश हमारे पास अवेलेबल नहीं है, तो हम यहाँ पर अदर कार्बन ब्रश को यहाँ पर फिट कर रहे हैं। सबसे पहले आपको कार्बन ब्रश का साइज ले लेना है। इस तरह से देखिए कार्बन ब्रश हल्का सा यह बड़ा है, तो आपको इसका साइज ले लेना है और साइज के अकॉर्डिंग कटिंग कर कर आपको कार्बन ब्रश फिट कर देना है। वैसे तो यहाँ पर इस मोटर के लिए अलग से कार्बन ब्रश आता है, बट मिक्सर के लिए हमारे पास अभी कार्बन ब्रश अवेलेबल नहीं है, तो अदर कार्बन ब्रश को हम फिट कर रहे हैं। आपको यहाँ पर हल्के से इसे घिस लेना है। देखिए इसकी घिसाई आपको अच्छे से कर लेना है और इसे प्रॉपर साइज आप यहाँ ले लीजिए। और स्प्रिंग में ज़्यादा टाइट भी नहीं रहना चाहिए, ज़्यादा लूज़ भी नहीं रहना चाहिए। इसके अकॉर्डिंग आपको कार्बन ब्रश की घिसाई कर कर इसे फिट कर लेना है। देखिए अभी एकदम प्रॉपर कार्बन ब्रश हमारा हो चुका है। अब इसके पीछे ये देखिए लॉक दिया गया है, इसे हमें काट लेना है और कार्बन ब्रश को यहाँ पर फिट कर लेना है। हमारे पास सेम साइज का कार्बन ब्रश अवेलेबल नहीं था, इसलिए हमने यह कार्बन ब्रश फिट किया। अब देखिए इसके ऊपर हमें कार्बन ब्रश को फिट करने के लिए होल्डर टाइट करना होगा। तो देखिए आप स्प्रिंग को अच्छे से टाइट कीजिए और यहाँ पर जो कार्बन ब्रश का होल्डर होता है उसे अच्छे से फिट कर दीजिए। देखिए इस तरह से इसकी फ़िटिंग की जाती है, काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। देखिए यहाँ से इसे आपको अच्छे से फिट करना होगा। चलिए हम इसे अच्छे से लॉक कर लेते हैं। ये लॉक करना काफ़ी ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपकी मोटर में स्पार्किंग की प्रॉब्लम हो सकती है। जब आपका मिक्सर घूमेगा तो स्पार्किंग जो आएगी तो कार्बन ब्रश लूज़ होने के कारण भी आती है। तो कार्बन ब्रश आप अच्छे से फिट कीजिए। देखिए इस तरह से लॉक हमने कर लिया है। चलिए हमारा कार्बन ब्रश होल्डर यहाँ पर लॉक हो चुका है। सेम इसी तरह से जब आप कार्बन ब्रश को फिट करें तो अंदर आपको देख लेना है कोई कचरा तो नहीं है हो या कोई भी गंदगी, तो उसे आप बाहर निकाल लीजिए। अब सेम इसी तरह से हमें इस कार्बन ब्रश को घिसना है और कार्बन ब्रश को घिसने के बाद हमें फिट कर लेना है। देखिए घिस चुका है। इसके ऊपर हमने यहाँ पर स्प्रिंग लगाया और यहाँ पर भी कार्बन ब्रश होल्डर से हमें इसे टाइट कर देना है। जिस तरह से हमने पहले वाले होल्डर को फिट किया था उसी तरह से इस होल्डर को भी हमें स्प्रिंग को दबाकर फिट कर देना है। यह काफ़ी ज़रूरी है, इसका आप ध्यान रखिएगा। देखिए हमारे यहाँ पर दोनों होल्डर फिट हो चुके हैं। अब मोटर की फिटिंग किस तरह से की जाएगी हम समझ लेते हैं। देखिए दोनों होल्डर फिट हो चुके हैं। अभी हम मोटर को चेक कर लेते हैं। देखिए अभी सीरीज़ में हम घुमा रहे हैं। देखिए अभी हमारी मोटर जो घूम रही है वह ज़रा सी भी आवाज़ नहीं कर रही है, आप सुन सकते हैं। देखिए मोटर बिल्कुल ना के बराबर आवाज़ कर रही है। उसमें जो फॉल्ट था वो बुश खिंच जाने के कारण आपकी मोटर आवाज़ कर रही थी। देखिए अब किस तरह से मोटर की प्रॉपर फिटिंग की जाएगी हम समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमें रबर को इस तरह से लगाना होगा। देखिए इस तरह से, चलिए रबर लग चुका है। अब हमें यहाँ पर मोटर की फिटिंग करना है। तो सबसे पहले देखिए इसे मोटर को हमें यहाँ पे जो 4 नट हमें फिट करना थे, चारों नटों की फिटिंग कर लेना है इस तरह से। चलिए मोटर को मोटर बेस में सबसे पहले हम फिट कर लेते हैं। चलिए चारों नटों को यहाँ पर अच्छे से टाइट करना है, लूजिंग नहीं रहे उसका आपको ध्यान रखना है। चलिए ये जो नट लगाया ये हमने नीचे से लगाया, उसके ऊपर वाशर लगाया और फिर ऊपर से यहाँ पर नट लगाकर हमें इसे टाइट कर देना है। इसी तरह से चारों नटों को अच्छे से टाइट कर लेना है हमें। चलिए हमारी जो मोटर है वो मोटर बेस में इस तरह से फिट हो जाएगी और अच्छे से टाइट हमें यहाँ पर कर लेना है।
चलिए इसी तरह से देखिए, नीचे से बोल्ट लगाया, ऊपर से वाशर और नट लगाकर इसे टाइट कर लेना है। तो इसी तरह से चारों नट बोल्ट को हमें यहाँ पर टाइट कर लेना है। हमारे एक स्टेप को काफ़ी आसान और इजी तरह से समझ रहे हैं। आप वीडियो को केयरफुली वॉच कीजिए। इसके बाद भी यदि कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट्स में ज़रूर पूछिए, हम पूरी कोशिश करें उसका जवाब दे सके। और कोई स्पेशल टॉपिक जिस पर आप वीडियो चाहते हैं तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं, उसके ऊपर भी हम कोशिश करेंगे अच्छे से वीडियो बना सके। देखिए रबर को हमने यहाँ पर अच्छे से फिट कर लिया। अभी देखिए यहाँ पर ये देखिए हमारी जो शाफ्ट है वो बाहर आ चुकी है और इसे यहाँ पर पीछे से हमें नट लगाकर इसके कवर को अच्छे से फिट कर लेना है। देखिए हमारी यहाँ पर मिक्सर मोटर की फिटिंग हो चुकी है और इसका टॉप एंड बॉटम का पोर्शन भी फिट हो चुका है। और मिक्सर ग्राइंडर के कनेक्शन के ऊपर यदि आप सीखना चाहते हैं तो किस तरह से ओवरलोड रिले का कनेक्शन होगा, किस तरह 3 स्पीड मोटर का कनेक्शन होगा, तो इसके ऊपर ऑलरेडी हमने डिटेल वीडियो बनाया जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां जाकर आप कनेक्शन वॉच कर सकते हैं। चलिए जिस तरह से कनेक्शन किया जाता है उसी तरह से हम कनेक्शन कर लेते हैं। यहाँ पर कनेक्शन पर हम ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर रहे हैं क्योंकि वीडियो की लेंथ काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। यदि आप कनेक्शन प्रैक्टिकली सीखना चाहते तो डिटेल वीडियो बनाएं जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हमने 3 स्पीड मोटर के जो 3 स्पीड वायर होते हैं उसे अभी हमने रोटरी स्विच में लगा दिया है और यहाँ पर इंडिकेटर का कनेक्शन कर रहे हैं। यहाँ पर कनेक्शन के ऊपर ज़्यादा डिस्कशन हम नहीं कर रहे हैं। यदि आप एकदम प्रैक्टिकली मिक्सर का कनेक्शन सीखना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाकर वॉच कर सकते हैं। चलिए हमारी मोटर यहाँ पर फिट हो चुकी है। अभी हम इसे एक बार घुमा कर देख लेते हैं। देखिए हमारी मोटर एकदम फ्री घूम रही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर हल्की हल्की जो स्पार्किंग आ रही है वो कार्बन ब्रश के कारण आ रही है। हमारे पास प्रॉपर साइज का कार्बन ब्रश नहीं था जिसके कारण यहाँ पर आपको हल्की हल्की स्पार्किंग नज़र आ रही है, तो वो उसी प्रॉब्लम के कारण आ रही है। बट आप देखिए हमारी जो मोटर की जो साउंड प्रॉब्लम थी जो कि पहले आ रही थी वो अब दूर हो चुकी है। हमारा मिक्सर पूरी तरह से ठीक हो चुका है। उसमें जो प्रॉब्लम थी वो हमारे मोटर का बुश खिंच जाने के कारण हुई थी। कई बार जो साउंड प्रॉब्लम होती है वो बुश खिंचने के कारण भी होती, कई बार आर्मेचर आपका घिस जाता है तो आर्मेचर के घिसने के कारण भी होती है, और कार्बन ब्रश खराब होने के कारण भी होती है, और शाफ्ट घिसने के कारण भी होती है। तो नॉर्मली मिक्सर में जो साउंड प्रॉब्लम होती है 3-4 रीज़न के कारण ही होती है। चलिए अब हमें यहाँ पर घिर्री फिट कर लेते हैं। आई होप आपको क्लियर हुआ हो किस तरह से मिक्सर मोटर के साउंड प्रॉब्लम को ठीक किया जाता है, किस तरह से बूस्ट चेंज किया जाता है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। कोई डाउट हो तो कमेंट्स में ज़रूर पूछें। कोई स्पेशल टॉपिक जिसके ऊपर आप वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए, हम पूरी कोशिश करें उस टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बना सके। सो आज के लिए इतना ही। थैंक्स फ्रेंड्स।